135 4 बार वाली का हैंड हो चुका है, जो कारीगरी ने बनाया था सही तरीके से, और इसके निशान भी लगाए जाते हैं कि जो बाल जो होता है वो उधर ही डलेगा। तो अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें, और बेल आइकन पर दबाएं ताकि हर बार में जो भी वीडियो डालूँ वो आप तक पहुँचे। थैंक यू सो मच।